अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ सना और आज हम बना रहे हैं गर्मियों का तोड़ का जूस जो कि है नींबू पानी। तो मेरे पास नींबू पानी के इंग्रेडिएंट्स हैं पुदीना, काली मिर्चें, चीनी, नमक, काला नमक और नींबू का जूस जो बग़ैर बीज के है। ये जो रेसिपी मैं आपको बता रही हूँ थोड़ी मुख्तलिफ है। तो चले मैं आपको अब नींबू पानी की रेसिपी बताती हूँ कि किस तरह बनानी है। आप पहले मैं 1 गिलास का बना रही हूँ, आप चाहें तो 2 गिलास का बना लें। मेरा पानी मेरे पास चिल है तो मैं जो हूँ बर्फ़ इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। मैंने यहाँ 1 गिलास ले लिया है पानी का और अब मैं यहाँ चीनी डाल दूँगी। आप अपनी मर्ज़ी से जितना आपके टेस्ट के हिसाब से आपको सही लगे आप उतना डालना। मैं चीनी हल करती हूँ फिर मुलाकात होती है। अच्छा जी, मैंने चीनी को हल कर लिया है। इसके बाद हम ये नींबू का जूस डालेंगे, लेमन जूस डालेंगे। आप चाहे अपनी मर्ज़ी से जितने टेस्ट के हिसाब से डालें। मैंने यहाँ 3 टेबल स्पून ले लें 1 गिलास के लिए। अब हम ये ब्लैक पेपर डालेंगे, अपनी मर्ज़ी से डाल लेगा जितना आपको टेस्ट पसंद है। फिर उसके बाद हम थोड़ा सा सॉल्ट डालेंगे, पिंच बिल्कुल, क्योंकि काले नमक में भी सॉल्ट होता है। ये देखें। इसके बाद ये मैंने काला नमक डाल रही हूँ और ये मैंने काला नमक डाल दिया और फिर इसके बाद ये हम इसको हल कर लेंगे। ये हमने हल कर लिया। इसके बाद ये हम थोड़ा सा पुदीना लेंगे, तोड़ेंगे, ये देखें पुदीना डाल दिया और ये रहा हमारा नींबू जूस तैयार है, गर्मी का तोड़। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई होगी और इंशाल्लाह आप इसको ट्राई करेंगे। मेरे पेज को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर आने वाली नोटिफिकेशन मिल सके। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।